अस्सलाम वालेकुम। रहीम फ़िशिंग फ़न में खुश आमदीद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज हम लोग एक बार फिर हब डैम आए हैं और आज पीर का दिन है और जैसा भी शिकार होगा आपके साथ शेयर करेंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों अभी हम लोगों ने डोरे लगाई हुई हैं, तकरीबन 11 बजे का टाइम हो रहा है और आज देर से आया हूँ मैं और आज अकेला आया हूँ मैं। अच्छा तो दोस्तों आज हमारे नाले पे जो है भैंसें आ चुकी हैं और आज गायें आ चुकी हैं, सॉरी भैंसें नहीं गायें। तो ये गायें पानी पीने आई हैं और आज पहली दफ़ा आई हैं। पहले बकरियां वगैरह आती रहती थी, तो आज ये गायें आ गई हैं। तो आप देख सकते हो, और एक नहीं है बहुत सारी हैं, इन्होंने पूरी जगह घेर ली है, काफ़ी सारी गायें। अच्छा तो दोस्तों ये गायें आ गई थी, तो मैंने भी इरफान को भेजा है कि गाय को भगाए और ताकि आगे की तरफ जाएं। अगर ये डोरों की तरफ आएँ तो सारी डोरें पाँव में लपेट लेंगी, तो फिर निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा और अगर कांटा चुभ गया तो फिर हमारे लिए मुसीबत बन जाएगी। तो इसलिए इन गायों को भगाने के लिए इरफान को भेजा है। तो अभी ये सारी गायों को भगाएंगे यहाँ से। पानी पीने आई हैं, बस पानी पी के यहाँ से जाएं। दोस्तों बकरियां तो आप लोगों ने देखी हैं, आज गायें आ गई हैं, तो आप लोग आज गायें भी देखें। माशाल्लाह से ये एक कलोंच और लग चुका है दोस्तों और अच्छा शिकार हो रहा है। अभी तक रहू हमें नहीं लगा है, 1 घंटा हुआ है हमें और ये दूसरा कलोंच आ चुका है। आधा किलो के अच्छे साइज़ का कलोंच है। माशाल्लाह से 2 दाने लग चुके हैं और ये इरफान भाई ने डोर फेंकी थी, इरफान भाई को दी थी मैंने बना के डोर। और ये माशाल्लाह से इरफान भाई ने पकड़ा है दाना, बेहतरीन किस्म का भाई, ज़बरदस्त। अच्छा तो हमने डोरे वगैरह लगाई हुई हैं और आप देख सकते हो आज मेरे साथ मेरा दोस्त इरफान आया है। और दोस्तों ये पहली दफ़ा आया है, इसने कभी शिकार नहीं खेला है, मगर इसको अब शौक़ लगा है। तो ये इसको आज हम ट्रेनिंग देंगे, जैसा भी शिकार होगा इसको हम सिखाएंगे और बताएंगे। तो आज इसको ट्रेन करने के लिए लेकर आएँ। इंशाल्लाह अगली वीडियो में ये नज़र आएगा मेरे चैनल पे और आप लोगों को शिकार भी दिखाएगा। और दोस्तों अभी तो इसको कुछ भी नहीं आता, मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ। तो जो अभी इसको मैंने बताया है कि डोरे वगैरह लगी हुई हैं, इसमें कैसी कोई ऐसी कोई आवाज़ आए तो मुझे बताना, फिर मैं डोर निकाल के और आटा लगाना और सारा कुछ फेंकना आज मैं इसको सिखाऊंगा। तो इंशाल्लाह ये भी आइंदा वीडियो में हमारे चैनल पे नज़र आएगा और चैनल के लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाएगा। अच्छे साइज़ का दोस्तों देख सकते हो आप, कलौंच लगा है और इसका साइज़ देखो तकरीबन किलो से ऊपर का दाना है। और ब्लैक फ़िश इंग्लिश में कहते हैं इसको, उर्दू में इसको कलौंच कहते हैं हम। और सही साइज़ है माशाल्लाह से। दोस्तों आज इरफान का पहला दिन था ट्रेनिंग का और मैंने इसको डोर बना के दी थी और इसने माशाल्लाह से ये मछली पकड़ी है। तो भाई पहली दफ़ा इसने ये मछली निकाली है और आप देख सकते हो आज पहले दिन इसने ट्रेनिंग का पहला ही दिन था और मछली पकड़ के दिखा दी। और आप देख सकते हो तो कितनी खुशी हो रही है इसको और आप अंदाज़ा कर सकते हो उसकी खुशी का। तो दोस्तों ये है हमारा आज का कंप्लीट शिकार। आज हमारे को कोई बड़ा रहू कैच नहीं हुआ और 2 दिन पहले आपने देखा था मेरे चैनल पे कि 3 रहू और दो दो ढाई ढाई 3 3 किलो के रहू थे। 3 रहू थे और 2 कलौंच लगी थी। अहमद भाई के साथ आया था, जब भी मैं अकेला आया था अहमद भाई के साथ। और आज मैं इरफान को लेकर आया हूँ अकेला, एक की बाइक पे हम दोनों आए और माशाल्लाह से जो शिकार हुआ हमने बहुत कोशिशें करी हैं। जो शिकार हुआ आपके साथ शेयर करते हैं। दोस्तों शिकार रोज़ाना एक जैसा नहीं होता, तो कभी कम लगती हैं कभी ज़्यादा लगती हैं, ये तो चलता रहता है। शिकार के साथ साथ ये तो होता रहता है। तो दोस्तों अभी इरफान बड़ा खुश है भाई, पहली दफ़ा ये आया है और इसने आज मछली भी पकड़ी है और आज इसकी ट्रेनिंग का पहला दिन है। इंशाल्लाह हम इसको पक्का शिकारी बना देंगे, ट्रेन कर देंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं और इंशाल्लाह फिर दोबारा मुलाकात होगी आप लोगों से इसी पॉइंट पे और एक अच्छी फ़िशिंग के साथ। और आज माशाल्लाह से इरफान भाई ने काफ़ी अच्छा शिकार खेला है, पहला दिन था इनका और ट्रेनिंग का, और आज उन्होंने मछली भी पकड़ के दिखाई आप लोगों को।
इंशाल्लाह ये अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल करेंगे तो ये और काफ़ी अच्छे अच्छे कैचेस करेंगे। आप लोगों के साथ वीडियो में आते रहेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।